que lo vamos a cortar, que permiten en el CTS. You get sample from drones. We have seen the drops at 31 kilometers. Next stage may go to 40, next stage may go to 50. So they have given a 50 kilometer range. The leadership coming at BS, I mean, the government of India knows. We share information, let me tell you. Punjab intelligence, IB, RAW, NIA, all interchange information. So Sanamonala Patalandam, Sanapatalandam, everything. That is one of the reasons I think that they have taken the range to 51. And I said that normally the posting of a BSF battalion is 2 years. Not only I didn't stay there, I went to Delhi and I met Mr. Padma's home and stood there. And now I'm guessing that you see those are the big Sarthi Kafu. Because Taki, the Rangers or BSF are there for a long time, they get to know each other. And there can be collaboration in movement of drugs and all. They drugs the battalion, I guess. And we should some or the other. Keep this agency upon Dhyan Rakhna Chahiye. Then Mr. Bani ne mainu chitti likhi ki we have looked into this, the cost factor is so much that instead of doing the rotation of a unit every 2 years, we have to do it 2 years because the cost is too much. Even in the military, army we do 2 years. So similarly is the case individually. But once you form the party, you will be aligning with BJP. And over the last few days, I said, we will have a seat sharing. We want to. I haven't talked to BJP. I haven't talked to Mr. Deansar's outfit. I haven't talked to nobody. But what I want to do is, look, I'll use a military term. Concentration of force. और 9.5 साल मोदी में एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री चली है।
9 years of Dasan Kanya, so I know something about the agriculture of the state. It is my subject, and I also know security, which is my subject. That is why I am concentrating on this. But Rajiv, I hope that the understanding which we are going tomorrow to straight after this and meeting for any. And tomorrow we will meet the Home Minister. And on another day, on this issue. And I have met the NSA on the security issue. उन्होंने एक बार मेरी मुलाकात किया दो बार हुई है और एक बार फिर बार भी बिकॉज दीज आर टू वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स फॉर मी नाउ मुख्यमंत्री की कुर्सी ढे को खून की जी साजिश लगी सी कला नवजोत सिंह सिद्धू शामिल है या होर भी लोग शामिल ने दूसरा सवाल यह तुसी तीन बारी पंजाब कांग्रेस के प्रधान रहे थे दो बारी मुख्यमंत्री रहे बहुत वड्डा तुहाडा रुतबा है तुसी प्राप्तियां भी लाई है वो की कारण है कि 78 एमएलए विचों 40 एमएलए जिहड़े ने तुसी आपदे नाल खड़े नहीं कर सके ये गल है देखो प्लीज बी श्योर कि कितने भी ऐसी गल नहीं हुई थी जो मिस्टर रणदीप सुरजेवाला ने कहा सी कि पता नहीं अपनी इज्जत 70 समथिंग पता नहीं किधर अपना आंकड़े कट के लिया एज फार एज आई एम अवेयर कोई ऐसी गल नहीं हुई समा 76 एमएलए ने मैनू कहा कि असी हम जब इलेक्शन शुरू करनी है 67 एमएलए ने कहा कि जब शुरू करनी है उदो असी प्लीज साडे वास्ते तुसी खड़े अब मेरे साडे अगे वास्ते रखना सो दैट वाज द वे सो ये 43, 76, 67 पता नहीं लग रहा है कितने फिगर्स आ रही है दे आर नो सच फिगर्स दैट आई हैव सीन नो कोई सर्वे नहीं हुए कुछ नहीं हुआ जब मन बना लेना ना कि किसी को तुसी चेंज करना फिर बाद में तब फिर मिल जाते जो नई कंट्रोवर्सी चल रही है मैडम अरूसा को लेकर चल रही है कल ही सुखजिंदर रंधावा ने कहा कि उनकी जो लड़ाई हो रही थी वो अरूसा के कारण ही आपसे शुरू से ही लड़ाई होती आ रही है और यही कारण है कि आज क्या लग रहा है कि पंजाब की राजनीति कृषि कानूनों की बजाय बॉर्डर की बजाय सिर्फ पर्सनल अटैक पे क्यों आ गई कैप्टन सर व्हेन आर यू गोइंग टू मीट होम मिनिस्टर अमित शाह सर यू आर गोइंग टू गिव द राउंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज कैप्टन सर कोई व्यू नहीं है जो मर्जी लिखी जान हो जो सुखजिंदर रंधावा लिखने जो मर्जी करे चार साल तो मेरे नाल कैबिनेट मिनिस्टर उन्होंने नहीं सुनी उस तो पहला नहीं करे सुनी अरुसा हैज बीन कमिंग हियर फॉर 16 ईयर्स एंड मैं कल भी कहा वीजा का ऊपर रिक्वेस्ट नहीं चुका शी इज वेरी नॉलेजेबल इन इन सरकार में जी क्यों बनाया जा रहा है क्या जा रहा है कि पंजाब का पैसा बाहर ट्रांसफर हो गया जी और साहब कोर्ट गए हैं या गड्ढा हो गया है कितों बार बार ताले बारे मुल्क पर पैसा ट्रांसफर हुआ दसो कितने हो गया पूरी दस रहे जाए रिटेल रिटेल इनकम टैक्स रिटेल My information and my understanding of the situation is that it is the Punjab police will look after everything. If they require assistance,
they will ask for BSF assistance. BSF is not taking over anything in the state. The state will be run by the state government. And this is wrong. This is just an issue being made for the sake of trying to get some grounding points. That's all. Congress,
So that means a lot of Congress leaders are already in the GRA. The people, I think Punjab is very clear about one thing, that the fight, the Congress party doesn't feature in the fight, that I will be a your survey has been done. It shows that the Adani party is where it was many, many months ago. Because there is the Bargani issue, the other issues of Jawahar ki Kot Kapura, Bairam Khala Vagera, Sara Bodh Nikar Sarkar is there. Is it a Dusra Congress party is there? Well, one of the reasons, the reason is that ever since Mr. Sidhu came on the scene, our survey shows there's a drop of about 25% in the Congress popularity. Am I correct? Yes, sir. कैप्टन साहब इधर इसी मेरे दो सवाल हैं. एक तो आपने कहा कि 31 किलोमीटर 31 किलोमीटर तक ड्रोन अंदर आ रहे. परसों जब कैप्टन सरद अली बैठक हुई है उसमें होम डिपार्टमेंट ने सुजिंदर अंदावा ने जो अपनी प्रेजेंटेशन दी उसमें कहा कि 3 किलोमीटर से ज्यादा अभी तक ड्रोन अंदर नहीं आए. एक सर दूसरा इसी के साथ है कि अब जब आप कांग्रेस पार्टी छोड़ के अपनी पार्टी बनाने जा रहे हैं तो आप किसान आंदोलन का क्या सलूशन देख रहे हैं? सर दूसरा क्वेश्चन मेरा ये था कि किसान आंदोलन का क्या सलूशन अब निकलेगा? आई कांट से कि क्या निकलेगा बट आई कैन ओनली होप दैट अपने ऐसे सुनी 400 के करीब बंदे उठे मोटा दी मौत हुई है. सानू इसलिए पता है कि असी हर घर परिवार उन्होंने मदद वास्ते असं 1,00,000 रुपया देने एंड ऑलसो एक बंदा असं एक बच्चे को नौकरी देने. सो दैट इज हैपनिंग. आई होप इट फिनिश. मैं नहीं चाहता कि होर बंदे पंजाबी ने साडे वक्तों से होर उन्होंने बहुत हो गए. दैट इज वाई माई फ्रेंड मेरे जो दो बार तीन बार मैं होम मिनिस्टर बार बन चुके हैं इसी इशू पे कि लेट अस फाइंड अ सोल्यूशन. सोल्यूशन जरा जिंदे एक किसान आंदोलन खत्म हो गए और लोग पुटन और अपने घर जा. आज देखो कल परसों जी बारिश हुई है कि सारी फसलें डूबी गई है. सारे किसान की सोच रहे हैं उनके बटे बच्चे उन्होंने नुकसान हो गया. तो डी आर थिंक दैट असं चाहते हैं दैट इज वाई असं हम जरा जा रहे हैं. मैं कल जा रहा है एज वी आर टेकिंग सम पीपल विद अस साढ़े नाल मेरे नाल जाएंगे आई थिंक 25-30 बंदे एंड वी विल बी मीटिंग टू होम मिनिस्टर. हाँ जी हाँ जी. सेहत किस तरह सर? मेरी दूसरी का वो बढ़िया हुआ मैं तो ठीक है. बड़ी खुशी मिली है कि तुसी एक छोटी जी कहावत है बाल हट स्त्री हट ते राज हट. बहुत अच्छी गल है कि डिटरमिनेशन में तुसी लगे हुए हो. जिस कांग्रेस ने थानू हाई कमांड ने अनसीट किया तुसी ओदे विरुद्ध दे विच तुसी टट गए. बड़ी अच्छी. मेरा सवाल यह है कि तुसी जदों 2017 च टेक ओवर किया ते रेवेन्यू कमीशन ने गठन किया ओदे रिटायर्ड जज नू चेयरमैन बनाया सानू साहब ने. उन्होंने 2 साल मेहनत करके लैंड लीज एग्रीमेंट का एक एक्ट का ड्राफ्ट तैयार किया. 31 पेज का ड्राफ्ट का मेरे को कभी पेज है. उहदे विच जो किसानों ने हुण उत्थे बैठ के सारी एजुकेशन की है उही उस ड्राफ्ट बिल दे विच इनकॉरपोरेट किया होया कि किसान अपनी जमीन लीज ते दे सकता और कॉरपोरेट नु दे सकता प्राइवेट पार्टियां नु दे सकता मिनिमम 1 साल ले ते मैक्सिमम 15 साल ले. की थोड़ी मजबूरी रही कि 2 साल की मेहनत तो बाद तैयार किया ड्राफ्ट बिल तुसी अपने असेंबली च पास नहीं करवाया जिसे आ सारा कुछ ट्रेड का और प्राइवेट पार्टियां राही किसान की फसल का खरीदना सारा कुछ उहदे विच शामिल है. और अगर कोई झगड़ा हुंदा किसान और इहदा
ਪਾਰਟੀਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਲੈਵਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਮਜਬੂਰੀ ਰਹੀ ਕਿ ਉਹ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਚ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਦੀ ਨਾਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ And we will put up a united front to defeat these parties. Sir,
अमृता जी पंकज भाई न्यूज एटीन तो सचिवाल सर जी सर मेरे दो सवाल ने अमित शाह के नाल मुलाकात कर रहे हो कि खेती कानून का हल होगा हल कि निकलेगा क्योंकि 22 जनवरी को आखिरी गलबात हुई थी केंद्र सरकार कह रही कानून रद्द नहीं हो गए किसान जथेबंदियां कह रही है कि कानून रद्द तो अलावा अस वापस नहीं होगा कोई होर ऑप्शन नजर आ रहा है किसान जथेबंदियां तो गलबात हुई देखो मेरी कोई जथेबंदियां गलबात नहीं हुई तुम अखबार पढ़ी जाओ मेरे राजेवाल जी मेरे जो फ्रेंड जो मिलना नहीं चाहते साइटिशन जिहड़ियां ऑफिशियल मीटिंग होइयां ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करके साधन ने वह होइयां ने चार लेकिन जिहड़े व्हाट यू कॉल द सेकंड जो अंडर व्हाट इज द नेम गिवन टू दिस सिविल किसान बैक चैनल जिहड़ी मीटिंग विद होम मिनिस्ट्री एंड किसान होइयां ने बहुत होइयां ने जो मैं मिले उन्होंने बताओ दिस इशू उदो उन्होंने गल काफी मैं दसिया किसान चाहते ने कि नहीं चाहते हैं मैं आपके व्यू देखिए सर मैं ये पूछना चाह रहा था कि जब आपकी सरकार थी जब आप मुख्यमंत्री थे तो जितने भी आपके ऑपोजिशन में लोग खड़े हुए थे आपके मंत्री जो थे चाहे वो सुखी रंधावा हो चाहे नवजोत सिंह सिद्धू बार बार ये बात कह रहे थे कि चाहे वो बर्गाड़ी का इशू हो चाहे ड्रग्स का इशू हो कि इनको खत्म करना चाहिए अब एक महीने से ज्यादा हो गए आपको क्या लगता है लॉ एंड ऑर्डर सुखी रंधावा के पास है अभी तक कुछ नहीं हुआ क्या कहना चाहेंगे सर इसके साथ साथ इट्स नॉट लॉ एंड ऑर्डर दिस ओके मिनिस्ट्री मिनिस्टर ऑफ होम उन्होंने अपने पुलिस के राही उन्होंने अपना चलाया था एंड इज नॉट डीजीपी एंड इज नॉट एवरीबॉडी एल्स पुलिस इज डूइंग हिज जॉब एंड इन होम मिनिस्टर्स कैन चेंज चीफ मिनिस्टर्स कैन चेंज द एडमिनिस्ट्रेशन कैन कम एंड ही इज डूइंग हिज जॉब लेकिन जी समझ आनी चाहिए ना unless you have some understanding of the situation. I have 9.5 years as Home Minister of Punjab. Sare 9 saal main Punjab ka Home Minister hai. Usko baad 10 saal main takriban mere TV background hai meri. So that is giving me an opportunity and advantage. Supreme ek mahina bhi ho gaya. How can you know more than this? I have been briefed regularly. Here is a brief on I get notes like this security scenario and recent recoveries in Punjab this is a paper dated August 2021 what is it I mean you think this is the Punjab police sent on a mission ye jara bhejde ne ye de piche bhi dasse hone hua the likely target jada main kya nothing lagya but did not think that we have to be worried why should the Punjab police right who are the targets here and I got to mention it देख लो आप भी देख लो
कैप्टन साहब पंजाब के बहुत सारे मसले है जी, भावे जे दो मसले मेन बरगाड़ी बरगाड़ी घटना जिहड़े करके तुहाडी सरकार होंद विच आई सी, ते दूजी है जी खेती अंदोलन। पर दोनों के मसलों के विच तुहाडी भूमिका शक्की ही चापी है जी, जिवें तुसीं तुहाडी सैनिक जिहड़ी हैगी आ उहने ना तां उहने डेरा सच्चा सौदा वांगू बैठ गई होंदी, ते ना ही उहनां ने प्रोटेक्शन जिहड़े ग्रांटा डेरा सच्चा सौदा दे दित्ते उह लैण दे विच सफल रही आ। ਦੂਜਾ ਖੇਤੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਨਾਮ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਖੱਲਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਦਿੰਦੇ ਤਾਂ ਹੈਗੇ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮਿਲੇ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮਾਨਵਾ ਰਾਣੀ ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਇਸ਼ੂਜ ਨੇ, ਦੇ ਆਰ ਨਾਓ ਇਨ ਕੋਰਟ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਕੋਰਟ ਚ ਆ ਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਜੱਜਿਸ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਉਹ ਜੇ ਜਦੋਂ ਕੱਢਣਗੇ ਜੋ ਕੁਛ ਕਹਿਣਗੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਕੌਣ ਗਿਣਤੀ ਹੈ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਗਿਣਤੀ ਔਰ ਦਿਸ ਇਸ਼ੂ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ, ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ ਬਿਟਵੀਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਐਂਡ ਕਿਸਾਨ, ਵੀ ਆਰ ਨਾਟ ਪਾਰਟੀ ਟੂ ਇਟ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਤੌਰ ਤੇ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਈ ਕੈਨ ਹੈਲਪ, ਬਿਕੋਜ਼ ਮੈਂ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੀ ਰਹੇ 9.5 ਸਾਲ ਔਰ ਮੈਂ ਐਗਰੀਕਲਚਰ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰਿਹਾ। ਫੈਸਲਾ ਕਰੋ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ, ਬਟ ਲਾ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਲਾ ਟੇਕਸ